सोचने में ही डरावना लगता है कि आप एक ऐसी जगह पर हो जहां पर केवल कांच की बारिश होती हो और हर तरफ केवल कांच और कांच ही। हमारे ब्रह्मांड में एक ऐसी ही जगह है। यह ग्रह हमारी धरती से 63 लाइट ईयर दूर है। इस ग्रह पर हवाओं की रफ्तार 8700 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। यह धरती पर बहने वाली हवाओं से 20 गुना ज़्यादा तेज है। इस ग्रह पर कांच की बारिश का रहस्य इस सिलिका से बना एटमॉस्फेयर। सिलिका एक कांच जैसा ही पदार्थ होता है। इस ग्रह के एटमॉस्फेयर में इसी सिलिका के बादल बनते हैं और जब ये बरसते हैं तो इस सिलिका ठंडा होकर कांच की शक्ल में गिरते हैं। और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू।